मम्मी, हम तीनों सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, डिस्टर्ब मत करना। ठीक है। लेकिन एक सेकंड। 9 into 10 डिवाइड बाय 6 into 5 इक्वल 6 into 5 इक्वल ये भेलपुरी चटपटी करारी भेलपुरी कितने की है भेलपुरी? 20 रुपए। x into y डिवाइड बाय 9y इक्वल 20 रुपए लगेंगे, अभी बता दे रहा हूँ। p स्क्वायर प्लस p स्क्वायर प्लस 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 प्लस। लारे चिकने 10 का निकाल भाड़ुए। लारे लौड़े।